नमस्कार दोस्तों, प्रो पीपल न्यूज़ में मैं आपका स्वागत करता हूं। प्रकृति हमें पीने के लिए पानी देती है, सूरज की गर्मी से हमें ऊर्जा मिलती है, हवा से ऑक्सीजन प्राप्त होती है, ज़मीन से हमें भोजन मिलता है। प्रकृति के सहारे ही हम जीवित हैं। प्रकृति ने हमारे स्वास्थ्य को बेहतर रखने के लिए सब कुछ दे रखा है। पेड़ पौधे, जड़ी बूटी, जिनसे हम स्वस्थ रह सकते हैं। आयुर्वेद में इनका महत्व बताया गया है। प्रकृति द्वारा प्रदत्त वस्तुओं से हम कैसे स्वस्थ रह सकते हैं, इस पर लगातार रिसर्च चलती रहती है, नई नई जानकारी मिलती है। हम आपको एक ऐसे भारतीय फूल के बारे में बता रहे हैं जो हर जगह मिलता है। इसका धार्मिक महत्व भी है और आयुर्वेद में भी ये कई बीमारियों में लाभदायक है। ये है चंपा का फूल। चंपा एक महत्वपूर्ण जड़ी बूटी वाला पौधा है। इसके सुंदर फूल और औषधि गुण इसे महत्वपूर्ण बनाते हैं। इसके फूल सफ़ेद, पीले और गुलाबी रंग के होते हैं। इन सुंदर फूलों में कई गुणकारी तत्व होते हैं। चंपा कई बीमारियों के इलाज में फायदेमंद होता है। इसे कनक, मुंचकंद और पद्म पुष्प के नाम से भी जाना जाता है। चंपा के फूल बहुत सुंदर होते हैं, लेकिन मधुमक्खियां इनसे दूर रहती हैं क्योंकि इनमें परागकण नहीं होते हैं। परागकण से ही मधुमक्खियों को शहद मिलता है। इन फूलों का धार्मिक महत्व भी है, लेकिन इनसे किन बीमारियों में फायदा होता है, इसकी जानकारी हम आपको दे रहे हैं। चंपा सिर दर्द, कान में दर्द, मूत्र संबंधी रोग, आँखों की बीमारियों और बुखार में फायदेमंद होता है। सर दर्द से राहत के लिए लोग चंपा के तेल से मालिश करते हैं। इससे सर दर्द में आराम मिलता है। चंपा की छाल का 1 या 2 ग्राम चूर्ण शहद के साथ लेने से सूखी खांसी ठीक होती है और गंदा कफ बाहर निकलता है। जिन लोगों को जुकाम, खांसी की समस्या लगातार होती है, उसके लिए इसका सेवन महत्वपूर्ण है। मूत्र रोग और पथरी के इलाज में भी चंपा का प्रयोग किया जाता है। बुखार में भी ये फायदेमंद होता है। इसके अलावा चंपा से इत्र भी बनाया जाता है। आयुर्वेद में चंपा को एक महत्वपूर्ण जड़ी बूटी माना गया है। इसके पौधे, फूल को विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं के लिए उपयोगी माना गया है। प्रत्येक स्वास्थ्य समस्या के लिए इसका प्रयोग अलग अलग है। किसी आयुर्वेद के जानकार या आयुर्वेद चिकित्सक से परामर्श करके इसका इस्तेमाल करना चाहिए। हालांकि चंपा के औषधि गुणों को घरेलू उपचार के नुस्खे के रूप में मान्यता मिली है, लेकिन अधिक समस्या होने पर योग्य चिकित्सक से परामर्श अवश्य लेनी चाहिए। इस तरह की जानकारियां हम आपको समय समय पर देते रहेंगे। अगली बार फिर आएंगे। प्रो पीपल न्यूज़ के लिए अमिताभ आकाश की रिपोर्ट। लेटेस्ट न्यूज अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में दिख रहे नोटिफिकेशन बेल आइकन पर क्लिक करके हमारे वीडियो को सबसे पहले देखें।